9 एम्पीयर ले रहा है, यानी कि गीजर बिल्कुल अच्छे तरीके से काम कर रहे हैं। अब जाके दोस्तों हम क्या करेंगे, इस टीसीओ थर्मोस्टेट का था दोस्तों, नहीं ये प्राइमरी वाला था पहले जो मैंने हमने इसके एलिमेंट को बाहर निकाल लिया, जैसे कि आप लोग देख भी सकते हो एलिमेंट की तरह था। देखिए यहाँ पे जितना भी कट्टा आप लोगों को दिख रहा है ना नाला जैसा, सब इसी गीजर। साथियों आप देखिए वापस हम ये एलिमेंट लगा लेंगे दोस्तों। अच्छा ये हेवेल्स गीजर है दोस्तों, और मुझे इसका सर्विसिंग करना है दोस्तों, तो वीडियो को लास्ट तक देखिए और वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। अगर आप लोग फेसबुक से देख रहे हो तो पेज को फॉलो कर लेना। साथियों यहाँ पे देखिए ये गीजर को मैंने सबसे पहले चलाया है दोस्तों, तो यहाँ पे 9 एम्पीयर ले रहा है, यानी कि गीजर बिल्कुल अच्छे तरीके से काम कर रहे हैं। अब जाके दोस्तों हम क्या करेंगे, इसकी सर्विस करेंगे। ठीक है दोस्तों, तो हमेशा आप लोग भी चेक कर लो गीजर चल रहा है कि नहीं चल रहा। अगर कस्टमर बुकिंग के लिए बुलाता है तो ये गीजर बहुत बढ़िया चल रहा है दोस्तों, है ना, जैसे कि आप लोग देख भी सकते हो 9 एम्पीयर ले रहा है। साथियों चलिए इसका पाइप खोल लेते हैं दोस्तों। यहाँ पे देखिए हमने इसका पाइप खोल लिया है इनलेट वाला, और दोस्तों आउटलेट वाला भी खोल दिया है, तो इनलेट वाले से पानी आ रहा है जैसे कि आप लोग देख भी सकते हो। साथियों देखिए यहाँ पे कि इसका जो मतलब गीजर है इसमें ना अलंकी वाला नट लगा हुआ है, जैसे आप लोग देख भी सकते हो। साथियों यहाँ पे देखिए हमने गीजर को नीचे उतार लिया है, उसका वायरिंग वगैरह सब कुछ खोल लिया दोस्तों। यहाँ पे देखिए ये कैपिलरी सेंसर है दोस्तों, इसमें जो थर्मोस्टेट होता है वो कैपिलरी वाला थर्मोस्टेट है दोस्तों। ये टीसीओ वाला था, अब जो मैं निकालूंगा वो प्राइमरी थर्मोस्टेट रहेगा। तो इसमें एक और सेंसर, ये दूसरा, ये प्राइमरी टीसीओ थर्मोस्टेट का था दोस्तों, नहीं ये प्राइमरी वाला था पहले जो मैं निकाला था वो टीसीओ थर्मोस्टेट का था दोस्तों। यहाँ पे देखिए सब कुछ मैंने यहाँ से वायरिंग वगैरह सब कुछ हटा लिया है। अब हम इसका क्या करेंगे, एलिमेंट खोलेंगे और एलिमेंट खोल करके हम इसको चेक करेंगे, है ना दोस्तों। यहाँ पे देखिए टीसीओ थर्मोस्टेट इसको बोलते हैं, न्यूट्रल फेस है दोस्तों। न्यूट्रल फेस इस पर लिखा होता है कहाँ पे न्यूट्रल लगाना है, कहाँ पे फेस लगाना है, तो हमेशा याद रखिएगा जहाँ पे न्यूट्रल रहेगा वहाँ पे न्यूट्रल देना है, जहाँ पे फेस रहेगा वहाँ पे फेस देना है। एल और इन वीडियो में दिख रहा है। साथियों यहाँ पे देखिए यहाँ से मैंने गीजर उतारा था, जैसे कि आप लोग देख भी सकते हो, मैं दिखा देता हूँ आप लोगों के बड़ी। और ये गीजर था दोस्तों इस वाले में लटका हुआ था। ठीक है दोस्तों, साथियों देखिए हमने इसके एलिमेंट को बाहर निकाल लिया, जैसे कि आप लोग देख भी सकते हो एलिमेंट का हाल थोड़ा ख़राब हो रहा है, नाला जैसा हो रखा है, लेकिन गीजर ज़्यादा गंदा नहीं था दोस्तों, है ना। यहाँ पे आप लोग वीडियो में देख भी सकते हो कितना ज़्यादा गंदा था, इसमें अंदर नाला की तरह था। देखिए यहाँ पे जितना भी कट्टा आप लोगों को दिख रहा है ना नाला जैसा, सब इसी गीजर के अंदर था दोस्तों। तो मैंने उसको क्लीनिंग कर दिया बढ़िया तरीके से। साथियों आप देखिए वापस हम ये एलिमेंट लगा लेंगे दोस्तों अच्छे से साफ सफाई करके, और पानी उनी अच्छे से क्लीन कर लेना दोस्तों, वरना थर्मोस्टेट में चला जाएगा तो शॉर्ट सर्किट हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, अब दोस्तों देखिए आपने एलिमेंट लगा दिया है दोस्तों। यहाँ पे देखिए हमने वायरिंग वगैरह भी कर दिया। अब इसको चेक कर लेते दोस्तों। यहाँ पे न्यूट्रल फेस में बल्ब जल रहा है, ठीक है, यानी कि गीजर सही है। अब न्यूट्रल में और अर्थ में बल्ब नहीं जलना चाहिए दोस्तों। अब लोगों को दिखा देता हूँ आप लोगों को। पहले जो मैं लगाया था वो न्यूट्रल फेस था, अभी जो मैं लगाऊंगा दोस्तों न्यूट्रल में और अर्थिंग में लगाऊंगा, वहाँ पे बल्ब नहीं जलना चाहिए। तो न्यूट्रल अर्थिंग में बल्ब नहीं जल रहा दोस्तों, जैसे आप लोग वीडियो में देख भी सकते हो। आप चलिए दोस्तों फेस में और अर्थिंग में लगा देते दोस्तों। ये देखिए ये फेस है, ये अर्थिंग है, इसमें भी नहीं जल रहा, यानी गीजर बिल्कुल सही है दोस्तों। हम गीजर को वापस से लगा दिए दोस्तों। सबसे पहले हम क्या करेंगे कि इसका इनलेट वाला लगाएंगे दोस्तों। हमने इसका बल्ब भी चेंज किया है, बल्ब ये नया लगाया हमने। पुराना वाला बल्ब दोस्तों इसका काला पड़ गया था, जैसे आप लोगों को मैं दिखाता हूँ। इसका पुराना वाला बल्ब कहाँ गया, ये रहा बल्ब, देखिए यहाँ पे काला पड़ गया ना। साथियों यहाँ पे देखिए हमने पाइप का भी कनेक्शन कर दिया, सब कुछ अच्छे तरीके से, पूरा वायरिंग भी कंप्लीट कर दिया दोस्तों। देखिए इसके आउटलेट से पानी आएगा। अब दोस्तों यहाँ पे देखिए इसके आउटलेट से पानी मतलब आ गया है। अब हम गीजर को हम क्या करेंगे, ऑन करेंगे पाइप को कसने के बाद। तो दोस्तों सब में टेफनॉल टेप भी लगाना है आप लोगों को, मैंने पूरे में टेफनॉल टेप का यूज किया है। साथियों देखिए अब यहाँ पे गीजर ऑन कर देंगे हम, बल्ब जल गया, यहाँ पे जल गया दोस्तों। तो मतलब दोस्तों गीजर सही चल रहा है। साथियों एम्पियर आगे दिखा देता हूँ आप लोगों को, यहाँ पे 9 एम्पियर ले रहा है कि नहीं दोस्तों। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि गीजर की सर्विस कैसे करते हैं दोस्तों। देखिए यहाँ पे गीजर ऑन है, लेकिन ये गीजर कट ऑफ कर दिया, यानी कि इसका जो थर्मोस्टेट है वो भी अच्छे से काम कर रहा है। अब चलिए इसका हम टेम्परेचर बढ़ा लेते हैं, ठीक है, यानी कि गीजर का और भी टेम्परेचर पे कर देते हैं, लगभग हम 60 पे कर देंगे दोस्तों। हम देखिए गीजर का टेम्परेचर बढ़ाया, यहाँ पे एम्पियर आ गया, 8 एम्पियर आ गया, बल्ब भी जल गया। तो दोस्तों हमेशा कट ऑफ को चेक करें, कम टेम्परेचर पे ही मतलब थर्मोस्टेट को सेट कर ले, कट ऑफ का इंतजार कर ले, कट ऑफ हो जाए तो फिर बाद में बढ़ा लेना। चलो दोस्तों इसको मैंने फिट कर दिया, यहाँ पे देख भी सकते हो मैंने कंप्लीट फिटिंग कर दिया है, और बल्ब भी जल रहा है, नया बल्ब लगाया हूँ तो अच्छे से दिख रहा था, पहले बल्ब दिख भी नहीं रहा था दोस्तों। चलिए इसका पानी चेक कर लेते हैं। पानी दोस्तों 48 डिग्री सेल्सियस है, यानी कि बिल्कुल सही है, ये 48 डिग्री टेम्परेचर है पानी का, जैसा कि आप लोग देख भी सकते हो। 46 है अभी, 47, 48। थैंक यू सो मच आप सभी का।